नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करते हैं कफनिल सिरप के बारे में। कफनिल एक कफ सिरप है जिसे वत्स फार्मा बनाती है। इसका इस्तेमाल खांसी, सर्दी, जुकाम और गले की खराश को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसका 100 ml का पैक लगभग ₹100 का आ जाता है। ये वत्स फार्मा कंपनी का प्रोडक्ट है। कंपोजिशन: इसमें डाइफेनहाइड्रोमाइन, हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट और मेंथोल भी होता है। डाइफेनहाइड्रोमाइन ये एलर्जी के लिए सिम्पटम जैसे नाक से पानी आना और छींकों में तुरंत आराम देता है। अमोनियम क्लोराइड ये जमे हुए बलगम को ढीला करके बाहर निकालने में मदद करता है। सोडियम साइट्रेट ये गाढ़े बलगम को पतला बनाता है ताकि ताकि सांस लेने में आसानी हो। मेंथोल ये गले को ठंडक पहुंचाता है और जलन कम करता है। अब बात करते हैं हम इसके डोजेज के बारे में। 4 साल से 6 साल तक के बच्चे को 2.5 ml दिन में 3 बार, 6 साल से 12 साल तक के बच्चे को 5 ml दिन में 3 बार, एडल्ट्स को 10 ml दिन में 3 बार। जरूरी सूचना: ये दवा लेने के बाद नींद या सुस्ती आ सकती है, इसलिए ड्राइविंग ना करें। इस्तेमाल से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। धन्यवाद।